Am I audible to all? Please give me reply in chat box section. Good evening, all students. Am I audible, everyone? Please give me reply in chat box section. Also, tell me that can you see my screen clearly? Can you see PDF file clearly? Give reply in chat box section, everyone. Okay. So shall we start now, students? Shall we start the lecture now? Okay, already 6:01 time is there. So I think we can start now. Okay. So students, in last session we were taking information about lesson number 6, and in that lesson we were taking information about that beginning of freedom movement. We took information about that establishment of Indian National Congress. We learned about that two phases, extremist and moderate phase. After that we learned about that Bengal's partition, which was firstly decided then cancelled by the British government. Also, we learned 4-point program of Indian National Congress and differences between that moderate and extremist groups. So till this much we covered point. Also, we started that topic in last session, establishment of Muslim League. So we will start from here again. I will show you the screen horizontally, then you can see it properly. If you are not able to listen my voice, please tell me. If any problem is there in the screen also, you can tell me in chat box section. Then I should understand that whichever problems are there. Sir, your voice is too low. Okay. So maybe network problem, I will see. 1 minute. Now, can you listen to me properly? Is my voice clear? Am I audible properly? Is my voice proper? Yes. Okay. So, students, point was going on about establishment of Muslim League. The British became very disturbed, looking at the overwhelming response to the Indian National Congress in the anti-partition movement, that was the example of Bengal. The British once again followed that policy, you know that which policy, dividing and ruling. In short, in Hindi we can tell. You can tell me if you want Marathi also, then also you can tell in chat box section if you want explanation in Marathi. क्या करने का, एक दूरी निर्माण करने का हिंदू और मुस्लिम के, मतलब बिटवीन उनमें, उन दोनों में क्या करना, दूरी निर्माण करना और रूल करना, इंडिया पर रूल करना, इंडिया पर मतलब सत्ता स्थापित करना, ऐसा जो उनका उद्देश्य था. दे स्टार्टेड यूजिंग दैट वन प्रोपेगेंडा मीन्स पब्लिसिटी दैट for safeguarding the interest of Muslims, they should have a separate political organization. This interest means that is the welfare things of Muslims. If they want welfare of their society, of their religion, then they should start any separate political organization. They should not remain in the Indian National Congress. This thought
created by British people in the mind of Muslims. And because of that, due to motivation of British government, see students, our Muslims not started this Muslim League with own inspiration, with own motivation. Actually, this was the motivation of British people. You can understand that creation of Pakistan is also is also because of British only. So, due to motivation of the British government, a committee of upper class Muslims happened there under the leadership of that leader name. You have to remember this. Underline this name in your textbook. Aga Khan. Leadership of Aga Khan met Governor General that time. British Governor General name Lord Minto was Governor General that time. Due to the motivation from that Lord Minto, see, student, this point is so much important. Means that British person, Lord Minto, gave motivation to Muslim people for starting the organization, which was a separate, means only Muslim organization, no any Hindu was there in that particular organization. So that Lord Minto gave motivation, also British officers gave motivation, and because of that motivation, British people's motivation, that Muslim League was established, and that was the particular year 1906 or 1906. Am I audible clearly, everyone? You write in chat box section whichever doubt, whichever problem. Yes, sometime I need to check that chat box. Yes, okay. So, which point I explained now, that I think you understood, everyone. Means other point also we'll take. But before that, you tell me, can you give me answer of my one question? Publicity, that means propaganda actually. Publicity means that means propaganda. Like means in Hindi mein hum kya keh sakte aisi koi baat hogi us baat ka phailav karna, idhar udhar kehna, aisa publicity karna. Publicity hum bolte hai na, publicity karna matlab jahirat baji karna. Okay, so can you give me answer of one question? Which method British used? Which method British used to rule in India, for ruling in India? Can you tell that method name? Can you tell that policy name? That was the policy. Yes, I think. Kadambari Chaudhari, Suman Nerurkar, Vishal Prajapati. Okay, very good. Divide and rule. Yes, divide and rule. Here, yes, happened. Yes, divide and rule. Correct answer. Okay. So now you understood that policy which was used by British people. So here, another point is that after that establishment of Muslim League, Morley Minto Act, it was one act. There was dissatisfaction. Dissatisfaction means unhappiness, not happiness, among the Indians regarding the work of British government. See students, British government was not working properly. And that's why there was dissatisfaction in our people, in our Indians. The Indians felt that the reason of poverty in our country was the economic policy of the British. It means because of British people's economic policy, this poverty happened here. Poverty means kya bolte Hindi mein hum kya bolenge? Garibi jo hote, garibi. Ye garibi kiske karan aaye hai? British logon ke karan aaye hai. उन्होंने क्या किया? उन्होंने टैक्सेस लिए हमारे लोगों से. उन्होंने क्या लिए? टैक्सेस लिए, मतलब पैसा लिया. मतलब वो जो लैंड जमीन होती है, एग्रीकल्चर जो होता है, फार्म जो होता है, जो लोग खेती करते हैं, उनके खेत पर जो ऐसा कुछ टैक्स रखा था, वो टैक्स कलेक्शन करते हैं, और इसकी वजह से हमारे लोग गरीब और गरीब हो रहे हैं. मीन्स गरीबी क्यों बढ़ रही है? क्योंकि ब्रिटिश लोगों के कारण. ऐसा रीजन था, और ऐसा रीजन हमारे इंडियन लोगों ने सोचा. इंडिया और द इकोनॉमिक पॉलिसी ऑफ द ब्रिटिश, मीन्स आवर इंडिया इज इन पॉवर्टी बिकॉज ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसी ऑफ द ब्रिटिश. ऑप्रेसिव पॉलिसी ऑफ दैट लॉर्ड, ऑफ दैट लॉर्ड पीपल. लॉर्ड पीपल मीन्स दिस पीपल, दैट ऑफ द ब्रिटिश पीपल. लॉर्ड कर्जन इज द वन नेम ऑफ दैट वर्ड. लॉर्ड मीन्स मेन पर्सन, दैट कंट्रीज मेन पर्सन, ब्रिटिश पर्सन एक्चुअली ही वॉज. ऑप्रेसिव मीन्स कुछ ऐसा त्रस्त करने वाली जो योजनाएं थी, वो ब्रिटिश लोगों की योजनाएं, हमें बहुत सारी दिक्कतें निर्माण होती थी उनकी वजह से.
here oppressive policy of Lord Curzon, exclusion of educated Indians, exclusion of educated Indians in government services. Exclusion means short student, that is not including. Inclusion is the opposite word of exclusion. Means हमारे इंडियंस लोग अगर एजुकेट होते हैं, हमारे इंडियंस लोग अगर पढ़ाई करते और मतलब पढ़ाई करके जो हमारे लोग ऐसे एजुकेटेड बनते हैं तो हमारे लोगों को गवर्नमेंट सर्विस मिलने चाहिए, मगर वो नहीं मिलते थे। हमारे लोगों के साथ जो बर्ताव किया जाता था, जो बिहेवियर था ब्रिटिश लोगों का, वो जस्ट नहीं था, वो अच्छा नहीं था, वो बर्ताव बहुत खराब था, अनजस्ट था टुवर्ड्स इंडियंस। इन अफ्रीका ऑल्सो यू कैन सी, मीन्स अफ्रीका में भी ऐसा मतलब जो हो रहा था, जो अन्याय हो रहा था हमारे लोगों पर भी, अफ्रीका में भी, ऑल दिस एडेड टू द डिससेटिस्फेक्शन ऑफ द इंडियन पीपल एज अ टेम्पररी रेमेडी एंड फॉर दिस पर्पज वन रेमेडी वी डिसाइडेड, बट दैट रेमेडी वॉज अ टेम्पररी। टेम्पररी मीन्स नॉट स्टूडेंट, टेम्पररी मीन्स फॉर नॉट फॉर परमानेंट टाइम, मतलब उस पर्टिकुलर टाइम के लिए, मतलब ऐसा परमानेंट नहीं था, वो टेम्पररी टाइम के लिए एक रेमेडी निकाला गया। रेमेडी मतलब क्या होता है, उपाय होता है, सॉल्यूशन होता है, जो मार्ग निकाला, वो मार्ग कुछ समय के लिए था, मतलब ऐसा परमानेंट टाइम के लिए नहीं था। ऑन द डिसकंटेंट अमंग इंडियंस सो वन एक्ट स्टार्टेड हियर, मीन्स ब्रिटिश पीपल डिसाइडेड दैट वी हैव टू डू समथिंग फॉर इंडियंस, वी हैव टू डू समथिंग, सो फॉर शोइंग ओनली, सिर्फ दिखाने के लिए उन्होंने एक एक्ट लाया, सिर्फ दिखाने के लिए उन्होंने एक कायदा लाया, मोरले मिंटो रिफॉर्म एक्ट ऐसा नाम था उस कायदा का। और वो कायदा ला गया किस साल में, 1909 में, मतलब 1909 में वो कायदा ला गया, इधर ला गया, इंडिया में लाया। अकॉर्डिंग टू दिस पर्टिकुलर एक्ट, उस कायदा के अनुसार क्या था, इट इंक्रीज द नंबर ऑफ इंडियन मेंबर्स, कि इंडियन मेंबर्स की हम क्या करेंगे, संख्या बढ़ाएंगे, उनका नंबर बढ़ाएंगे, किधर बढ़ाएंगे, विधानसभा में, लेजिस्लेटिव असेंबली में। अभी के जो विधानसभा होते हैं ना मुंबई में, और लोकसभा होते हैं दिल्ली में, तो विधानसभा में हम नंबर बढ़ाएंगे, इंडियन लोग ज्यादा से ज्यादा मतलब लेने का प्रयास करेंगे, ऐसा ब्रिटिश लोगों ने बताया इस एक्ट के द्वारा, इस कायदा के द्वारा। एंड प्रोविजन ऑल्सो वी विल मेक, प्रोविजन, प्रोविजन मीन्स कुछ नियम भी करेंगे हम, कुछ रूल भी करेंगे, किस लिए, इंक्लूजन करने के लिए। इंक्लूजन मतलब आपके जो इंडियन लोग है उनको लेने के लिए, ऑफ सम इलेक्टेड इंडियन रिप्रेजेंटेटिव, मीन्स देर इज वन प्रोविजन, वी विल मेक रूल, ऐसा ब्रिटिश लोगों ने बताया, क्योंकि हमारे लोगों को अच्छा लगना चाहिए, हमारे लोगों को मतलब ऐसा अच्छा लगना चाहिए, और इंडियन लोगों का उन पर ऐसा विश्वास निर्माण होना चाहिए, इसलिए वो ऐसा प्लानिंग कर रहे थे ब्रिटिश लोग, और कुछ कुछ ऐसे प्रोविजन और ऐसे एक्ट लाते थे और बताते थे। इन द सेम एक्ट सेपरेट इलेक्टोरेट्स ऑल्सो वेयर प्रोवाइडेड टू बी द इंडियन मुस्लिम्स। नाउ दे नाउ सी दिस पॉइंट, दे डिड वन अनदर थिंग ऑल्सो फॉर मुस्लिम्स ओनली, मीन्स वॉट, इन मराठी ऑल्सो वी कैन टेल, म्हणजे प्रत्येकाला मतदारसंघ वेगळा, इंडियन मुस्लिमसाठी वेगळा मतदारसंघ काढला। मीन्स उन्होंने क्या किया, मुस्लिम के लिए ऐसा सेपरेट, ऐसा अलग सा एक वोटर्स ग्रुप तैयार किया, कि मुस्लिम लोगों के लिए अलग सा इलेक्टोरेट्स होगा, मतलब वोटर्स ग्रुप होगा, मतलब इलेक्शन के जो इलेक्शन का टाइम होता है उस समय मुस्लिम के लिए अलग सा और हिंदू के लिए अलग सा ऐसा मतदार संघ उन्होंने तैयार किया। ड्यू टू दिस कंस्पायरेसी, ड्यू टू दिस सीक्रेट प्लान, ड्यू टू दिस कंस्पायरेसी, कंस्पायरेसी मीन्स ऐसा प्लान होता है, योजना ही होती है, ये जो योजना की गई ब्रिटिश लोगों ने, उसके कारण ही, उसकी वजह से क्या हो गया, हमारे इंडिया में सीरीज ऑफ डिवीजन इधर स्टार्ट हो गया, ऐसा हम कह सकते हैं। सीरीज ऑफ डिवीजन स्टूडेंट क्या होता है, सीरीज मतलब ऐसा जो हम खेत में जो सीरीज लगाते हैं वो वाला सीर नहीं, इधर इधर सीरीज का मतलब क्या लेना है, जो विचार है, जो विचार चालू हो गए इंडिया में, वो कौन से विचार चालू हो गए, कौन से विचार इधर सो करे गए। सो मतलब ऐसा फार्म वाला सो नहीं, मतलब इन मराठी पेरने नहीं, क्यों अपन इन हिंदी भी कैंटल खेत में हम जब लगाते हैं ना कुछ ऐसा धान वगैरह, तो ऐसा नहीं, तो इसका मतलब क्या होता है कि विचारों में बदल हो गया, हमारे इंडियन लोग क्या सोचने लगे, डिविजन के बारे में सोचने लगे, अलग अलग सा ऐसा मतलब थोड़ा सा भेदभाव मन में आ रहा था, जैसा कि हिंदू और मुस्लिम ऐसे अपोजिशन में सोच रहे थे। इसकी शुरुआत जो थी, यही थी शुरुआत ब्रिटिश लोगों की वजह से, यही शुरुआत थी, इधर से ही स्टार्ट हो गया। द ब्रिटिश मीन्स मेड दिस पर्टिकुलर डिविजन बिकॉज ऑफ ब्रिटिश ओनली, वी डिवाइडेड फ्रॉम इच अदर लाइक दिस ऑल्सो वी कैन टेल हियर,
ऐसा भी हम कह सकते हैं इधर। तो स्टूडेंट्स इन दिस पॉइंट आई थिंक नो एनी डाउट यू अंडरस्टूड दैट पॉइंट वेरी मीन्स वेरी इजी पॉइंट एक्चुअली। इफ एनी डाउट इज देयर आई विल चेक इट इन चैट बॉक्स, यू कैन आस्क मी। आई थिंक वन पॉइंट इज हियर, ओके नो डाउट, ओके वेरी गुड। आर यू अंडरस्टैंडिंग प्रॉपरली एवरी वन? गुड। सो नेक्स्ट पॉइंट लखनऊ पैक्ट। ओके अबे क्या होगा लखनऊ पैक्ट? ये भी ऐसा कायदा ही होता है, ऐसा मतलब पैक्ट जो बोलते हैं ना, पैक्ट कैसे किसको बोलते हैं? आपने छत्रपति शिवाजी महाराज का इतिहास पढ़ा होगा, उसमें राजा क्या करते थे, ऐसा पैक्ट करते थे, मतलब ऐसा करार करते थे, एग्रीमेंट करते थे। मिर्जा राजा जयसिंह के साथ एक बार उन्होंने करार किया था। करार मतलब क्या होता है स्टूडेंट? मतलब जब फाइट होती है ना, ऐसा जब युद्ध होता है, एखादा युद्ध जर होता असेल तर त्याच्यामध्ये समजा काय होतं, युद्ध न करता आपण काय करूया, ऍडजस्टमेंट करूया, आपण ऍग्रीमेंट करूया, असे ऍग्रीमेंट केले जातात की बाबा तुम्हाला काय पाहिजे आम्हाला काय पाहिजे, असे ऍग्रीमेंट करून देतो ते, मीन्स विषय तो मिटवला जातो, मीन्स दॅट इज वन टाइप ऑफ ऍडजस्टमेंट। क्या होता है, ऐसा समझौता होता है, उसको पॅक्ट कहते हैं। तो लखनऊ पॅक्ट हो रहा था, वो समझौता हो रहा था इन द लखनऊ सेशन ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस। ये जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो लखनऊ सेशन था, उसमें क्या हो गया देखो, दैट हैपेंड इन द ईयर ऑफ 1916 एंड हु वाज द लीडर ऑफ दिस पर्टिकुलर सेशन, दैट नेम वी हैव टू रिमेंबर, वेरी फेमस पर्सनैलिटी लोकमान्य तिलक। आई थिंक यू नो मोर मोर इन्फॉर्मेशन अबाउट लोकमान्य तिलक, एवरी वन मस्ट नो अबाउट दिस पर्सनैलिटी, वेरी फेमस पर्सनैलिटी इन आर इंडिया। एन अटेम्प्ट वॉज मेड टू रिजॉल्व द डिस्प्यूट, विच डिस्प्यूट, विच प्रॉब्लम, विच क्वारल्स इन द इंडियन नेशनल कांग्रेस इन द सेम ईयर। इन द सेम ईयर, इन दैट सेम ईयर, मतलब क्या था, वो लोकमान्य तिलक उस समय लीडर लीडर थे 1916 में, और उस समय उन्होंने क्या किया, जो प्रॉब्लम थे, जो मतभेद थे, जो ऐसा कौन सा डिस्प्यूट था, वो मिटाने का प्रयास तिलक जी ने किया था। उस सेम साल में क्या हो गया था, एक एग्रीमेंट हो गया था इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग के, मतलब दोनों में, कौन सा था, उसका नाम था लखनऊ पैक्ट। इट वॉज द वन टाइप ऑफ एग्रीमेंट एडजस्टमेंट। अकॉर्डिंग टू दिस एग्रीमेंट द इंडियन नेशनल कांग्रेस एग्रीड टू सेपरेट इलेक्टोरेट टू मुस्लिम्स एंड मुस्लिम लीग एग्रीड टू सपोर्ट द इंडियन नेशनल कांग्रेस इन इट्स वर्क फॉर गेटिंग पोलिटिकल राइट टू इंडिया। सी हियर वॉट हैपन, इट इज वन थिंग यू गिव, वन थिंग वी विल गिव, लाइक दिस एडजस्टमेंट हैपन हियर। मतलब हम एक ऐसा जो एडजस्टमेंट करते थे उस समय हिंदू एंड मुस्लिम में, कौन सा हो रहा था एडजस्टमेंट? According to this fact, the Indian National Congress agreed. मतलब Indian National Congress ने क्या मान्य किया, जो separate electorates था, जो separate मतदार संघ देना था, अलग सा मतदार संघ देना था मुस्लिम लोगों को, ठीक है चलो हम आपको अलग सा मतदार संघ देते हैं, तो क्या करने का है, मुस्लिम लोगों ने भी सपोर्ट देना जरूरी है, किस लिए, जो हमारे इंडिया को, जो हमारे कंट्री को राइट मिलने की जरूरत है, पॉलिटिक्स में पॉलिटिकल राइट मिलने की जरूरत है, उसमें आपका सपोर्ट लगेगा, उसमें आपकी मदद लगेगी, हेल्प लगेगी। तो ऐसा एक एग्रीमेंट हो गया, उस एग्रीमेंट का नाम था लखनऊ पैक्ट। और उस समय हमारे मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस जो सेशन हो गया था 1916 में, उसके लीडर थे लोकमान्य तिलक। तो ये सब बातें आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी, बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट है ये। हम लखनऊ पैक्ट को फिर एक बार पढ़ेंगे और ऐसे नोट्स निकालेंगे, जैसे मैंने बोला था पहले आपको कि आप नोट्स निकालो। नोट्स मतलब क्या कि फुल पैसेज नहीं लिखने का, ऐसा मतलब जो ईयर्स होता है उसमें कुछ नाम होते हैं, कुछ इम्पोर्टेंट थिंग होती है ना, वो हमें नोट्स की मतलब नोट्स फॉर्मेट में लिखना जरूरी है, मीन्स पढ़ाई के लिए, रिवीजन के लिए। मिसिंग क्वेश्चन एंड आंसर, वी हैव टू राइट फुल आंसर, हमको फुल आंसर तो लिखना है जरूरी है, मगर सिर्फ ऐसा रिविजन करने के लिए हम नोट्स भी निकालेंगे, तो हमें बहुत ज़्यादा मतलब ध्यान में आएगा। दूसरा भी काम काम कर सकते हैं हम, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बना सकते हैं, मतलब आंसर इन वन सेंटेंस लाइक दिस, वी कैन मेक आर सेल्फ, और फिल इन द ब्लैंक क्वेश्चन, यू मीन स्टूडेंट्स कैन मेक लाइक दिस, लाइक द होमवर्क आई एम टेलिंग दिस, यू कैन डू दिस थिंग ऑल्सो। ओके सो नेक्स्ट पॉइंट वी हैव टू स्टार्ट, बिफोर दैट आई विल चेक दैट इफ एनी डाउट इज देयर, एनी प्रॉब्लम इज इन चैट बॉक्स, आई थिंक नो एनी डाउट, ओके गुड। So we'll continue. Next point, Home Rule Movement. See student, in this word only meaning is there. In this word, there is only meaning. Home Rule,
बट होम मीन्स नॉट आवर होम, होम रूल मोमेंट, मतलब होम का ऐसा अर्थ मत ले, मतलब घर ऐसा मत सोचो। होम रूल मतलब क्या होता है स्टूडेंट, इन द ईयर ऑफ 1914, 1914 में क्या हो गया, हमारे जो लोकमान्य तिलक थे वो छूट गए जेल से, मतलब वो जेल में थे ना, ब्रिटिश लोगों ने उन्हें ब्रिटिश लोगों ने क्या किया था उनको अरेस्ट किया था। अब आप अभी आपने पढ़ा 1916 में वो क्या थे, लीडर थे ना, तो 1914 में ही उनकी मतलब रिलीज, उनको रिलीफ मिला उस जेल से। कौन सा जेल था, जेल का नाम क्या था, मंडाले। जेल का नाम आप ध्यान में रखिए स्टूडेंट, यू हैव टू अंडरलाइन दैट, आप अंडरलाइन कीजिए आपके टेक्स्ट बुक में, जब मैं बताता हूँ ना कुछ अंडरलाइन करने के लिए वो अंडरलाइन कीजिए, ईयर भी अंडरलाइन कीजिए, जो साल होता है वो भी ऐसा महत्वपूर्ण होता है। तो दैट टाइम द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हैड बिगन इन यूरोप, यूरोप में कौन सा वॉर चल रहा था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, मतलब पहला जो महायुद्ध था ना वो बहुत मतलब पहला भी था, दूसरा महायुद्ध उसके उससे भी ज्यादा भयंकर था, उससे भी ज्यादा ऐसा डेंजरस था। तो उस समय वो पहला महायुद्ध हो रहा था और वो यूरोप में चालू हो गया था। द डायरेक्ट कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ दिस वॉर हैड टू बी बियर्ड बाई इंडिया एज वेल। अब देखो इंडिया को कुछ तो लेना देना नहीं था, मगर क्या हो गया था, ब्रिटिश लोग इधर थे ना, और ब्रिटिश लोगों की वजह से हमारे भी लोग उसमें काम कर रहे थे, मतलब सोल्जर थे ना हमारे लोग, और हमारे सोल्जर मतलब इंडियन लोग थे मगर वो काम करते थे ब्रिटिश इंडियन आर्मी में। सी आर्मी का नाम क्या था, ब्रिटिश इंडियन आर्मी, मीन्स फर्स्ट ब्रिटिश वॉज देयर एंड देन आवर नेम वॉज देयर, ब्रिटिश इंडियन आर्मी थी। अब इज द मीन्स कॉन्ट्रास्ट, मीन्स आई थिंक दिस इज नॉट प्रॉपर, ब्रिटिश यूज देयर नेम फर्स्ट, दिस सो दैट इज अनदर पॉइंट, बट आवर इंडियन सोल्जर्स ऑल्सो वेयर गेटिंग सम कॉन्सिक्वेंसेस। कॉन्सिक्वेंसेस क्या बोलते हैं हिंदी में आपको मालूम है क्या, हम क्या बोलेंगे, परिणाम बोलेंगे, इफेक्ट, मतलब अनदर वर्ड इज फॉर दिस, इंग्लिश में दूसरा शब्द क्या है, परिणाम, इफेक्ट, मराठी में परिणाम, हिंदी में भी परिणाम बोलेंगे हम। आप सोच रहे होंगे ये पिक्चर कौन कौन सा है, कौन सा पिक्चर दिया है इधर, तो यू नो दिस पिक्चर गिवन दैट डॉक्टर एनी बेजेंट, ओके, तो वेरी फेमस पर्सनैलिटी डॉक्टर एनी बेजेंट, ओके, यू हैव टू सी अबाउट दिस इंफॉर्मेशन गिवन हियर, सो उसके उनके बारे में भी हमें पढ़ना है। द रेट्स ऑफ बेसिक नेसेसरी कमोडिटीज इंक्रीज, जो कुछ आवश्यक साहित्य था, बेसिक साहित्य था, आवश्यक साहित्य मतलब घर में हम इस्तेमाल करते हैं ना, आवश्यक साहित्य होता है, कमोडिटीज मतलब साहित्य, ऐसा कुछ साहित्य होता है मतलब कोई थिंग्स होती है वो फूड फूड में होगी, यदि कोई वस्तु या वस्तु होंगी, ऐसी कमोडिटीज की प्राइस क्या किया, इंक्रीज किया, जैसा कि हम सॉल्ट बोलते हैं, सॉल्ट तो हमारी बेसिक थिंग है, ओके, तो उनकी प्राइस ऐसी बढ़ने लगी बिकॉज ऑफ दिस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, ये महायुद्ध था ना पहला महायुद्ध, उसके कारण से, बिकॉज वी कैन टेल दिस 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 इज द कॉन्सिक्वेंस, दिस इज द इफेक्ट, ये ऐसे परिणाम हो रहे थे ना, इसको हम परिणाम बोलेंगे। मैनी रेस्ट्रिक्शंस वेयर पुट अप ऑन द इंडियंस बाय द ब्रिटिश गवर्नमेंट, और ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया, हमारे इंडियन लोगों पर बहुत सारे ऐसे प्रोहिबिशंस रखे, मतलब रेस्ट्रिक्शंस रखे, मतलब हिंदी में क्या बोलेंगे, ऐसी मतलब बंदी की कुछ चीज़ों के बारे में। दिस लेड टू द इंक्रीज डिससेटिस्फेक्शन, क्या होगा इसके आगे से, इफ एनीबडी इज डूइंग रेस्ट्रिक्शंस ऑन यू व्हाट विल हैपन, यू विल बिकम अनहैप्पी, सो दिस लेड इंक्रीज डिससेटिस्फेक्शन और अनहैप्पीनेस इन द माइंड ऑफ आवर इंडियन, दैट इज द राइट ओनली। सी स्टूडेंट्स, आई वॉज स्पीकिंग अबाउट डॉक्टर एनी बेजेंट, शी वॉज वेरी फेमस इन द सर्कमस्टेंसेज, डॉक्टर एनी बेजेंट यू कैन सी, एंड लोकमान्य तिलक स्टार्टेड दैट होम रूल मूवमेंट, होम रूल मीन्स वॉट, होम रूल मीन्स हुज गवर्नमेंट, माई गवर्नमेंट, सेल्फ गवर्नमेंट, नो वन अदर्स गवर्नमेंट। सी बिफोर दिस वी लर्न दैट अबाउट वन पर्सनैलिटी, छत्रपति शिवाजी महाराज, दैट पर्सन स्टार्टेड दर गवर्नमेंट, दर गवर्नमेंट नेम वॉज स्वराज्य, स्वतःचे राज्य, माझे राज्य, मीन्स माई किंगडम, खुद का किंगडम, खुद का राज्य जो होता है उसको स्वराज्य बोलते हैं। तो ऐसा विचार छत्रपति के बाद किसने किया, लोकमान्य तिलक जी ने किया। सच मूवमेंट ऑल्सो बिगेन इन आयरलैंड, इन आयरलैंड मीन्स विच विच मूवमेंट स्टार्ट इन आर इंडिया बाय आवर लोकमान्य तिलक, लाइक दिस मूवमेंट स्टार्टेड इन दैट अदर कंट्री ऑल्सो, दैट इज द आयरलैंड, अगेन दैट कॉलोनियलिज्म, मीनिंग ऑफ कॉलोनियलिज्म, दैट इज द मेकिंग कॉलोनीज एंड डूइंग डोमिनेशन ऑफ द कंट्रीज, विच कंट्रीज, पुअर कंट्रीज, मीन्स डोमिनेशन ऑफ पुअर कंट्रीज बाई रिच कंट्रीज, इट इज कॉल्ड कॉलोनाइजेशन, कॉलोनियलिज्म, यू कैन टेल।
And also, it is which domination, which type of domination, economical domination also we can tell. On similar economical मतलब ऐसा जो आर्थिक होता है, क्या करने का, कॉलोनीज बनाने का, उधर बिजनेस करने का और लोगों को त्रस्त करने का, ऐसा काम कि किसने किया? यूरोपियन लोगों ने किया, फ्रेंच ने किया, ब्रिटिश ने किया, ब्रिटिश ने ज्यादा से ज्यादा किया, ब्रिटिश लोगों ने. ऑन सिमिलर लाइन, होम रूल मूवमेंट डिमांडेड दैट राइट ऑफ सेल्फ गवर्नमेंट इन इंडिया. तो होम रूल मूवमेंट इन शॉर्ट दैट वॉज द राइट. आपल्याला अधिकार पाहिजे होता, हमको अधिकार चाहिए था, हमको राइट मिलना जरूरत था. हमारे लोकमान्य तिलक बोले थे, आपको सेंटेंस मालूम होगा, स्वराज्य इज माई बर्थ राइट एंड आई शैल हैव इट. स्वराज्य हा माझा जन्मसिद्ध हक्क आहे आणि तो मी मिळवणारच. स्वराज्य मेरा जो अधिकार है वो मेरा जन्म से अधिकार है और मैं वो मिला के ही रहूंगा. ऐसी ऐसी गर्जना, ऐसा सेंटेंस उन्होंने कहा था. बहुत महत्वपूर्ण है सेंटेंस स्टूडेंट, बहुत महत्वपूर्ण वाक्य है, आपको ध्यान में रखना पड़ेगा. होम रूल मूवमेंट डिमांडेड राइट ऑफ सेल्फ गवर्नमेंट इन इंडिया. एनी बेसेंट एंड लोकमान्य तिलक मेड सो मच एफर्ट, एक्सटेंसिव टूर, टूर मीन दैट इज द जर्नी इन डिफरेंट डिफरेंट पार्ट ऑफ द कंट्री एंड डिमांड फॉर सेल्फ गवर्नमेंट रीच द कॉमन पीपल. तो तिलक फर्मली स्टेटेड दैट स्वराज इज माई बर्थ राइट एंड आई शैल हैव इट, आई शैल हैव इट. दैट वॉज अ वेरी फेमस सेंटेंस, वी शुड रिमेम्बर इट, वी शुड अंडरस्टैंड इट. Yes, I will check chat box. Am I audible to all of you? In between meeting is ended automatically. Maybe network issue. Can you tell me in chat box section, am I audible to you? Okay. So I taught you now two points, after that establishment of Muslim League and Moral Amendment Act, Lucknow Pact and Home Rule Movement. Can you give me an answer of my question? My question is that in which year Lokmanya Tilak got relief from that Mandale jail? In which year got relief or released from that Mandale jail? Yes, very good, correct answer. You are giving attention, everyone. Nice. So, can you give me another question's answer also? What is the meaning of home rule movement? Home rule means what? What is the meaning of home rule? What is the meaning of home rule? Home rule means what? What is the meaning of home rule? Yes, self-government. Yes. Whose example I gave you, means before Lokmanya Tilak, one personality was very famous in our Maharashtra, in our India, who did so much hard efforts, so much efforts he took for our Maharashtra, for our India. That king name, can you tell me that personality name? Self-government in our Maharashtra. In our India, okay, Lokmanya Tilak, Dr. Annie Besant, okay, yes, yes. No, another example which I give, is another example I gave only there, which is not here in this textbook, but before Lokmanya Tilak, before Annie Besant, one person was here, one famous king was here, who thought about the Swaraj or self-government, because self-government is English word. मराठी में हम स्वराज्य बोलते हैं, हिंदी में हम स्वराज बोलेंगे. तो स्वराज की कंसेप्ट, यस, छत्रपति शिवाजी महाराज. वेरी गुड, करेक्ट आंसर. आई वांट दैट, मींस आई वांटेड दैट आंसर. वेरी गुड. सो नाउ नेक्स्ट पॉइंट आई विल टेक, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर एंड इंडिया.
स्टूडेंट, मैंने आपको बताया कि हमारे लोगों को कुछ लेना देना नहीं था, मगर क्या हो गया, वो ऐसा कॉन्सिक्वेंसेस हो गए, ऐसे परिणाम हो गए। कैसे परिणाम? कि जो हमारे सोल्जर उधर थे, उस आर्मी पे आर्मी में काम कर रहे थे, तो उसकी वजह से क्या हो गया, ऐसे कॉन्सिक्वेंसेस हमारे इंडिया पर भी हो गए। वॉर एटमोसफियर इन यूरोप, ग्रोइंग डिससेटिस्फेक्शन इन द माइंड ऑफ आवर पीपल और इंडियंस, पॉपुलरिटी ऑफ होम रूल मूवमेंट ऑल्सो मीन्स पॉपुलरिटी मीन्स और देर इज द स्प्रेडिंग दैट न्यूज अबाउट होम रूल मूवमेंट इन सच कंडीशन मीन्स दैट वॉज द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। बिकॉज ऑफ दिस आवर इंडियन बिकमिंग दिस मीन्स इंडियन वेर अनहैप्पी विद दिस गवर्नमेंट, ब्रिटिश गवर्नमेंट, एंड दे वेर हैप्पी विथ आवर होम रूल मूवमेंट। इन सच कंडीशन इट वॉज नेसेसरी फॉर द इंडियंस टू गेट कोऑपरेशन फ्रॉम द इंडियंस। सी नाउ ब्रिटिश वॉन्टेड हेल्प, ब्रिटिश वॉन्टेड कोऑपरेशन फ्रॉम आवर इंडियंस ओनली। वाई? बिकॉज हियर नाउ वॉर वॉज गोइंग ऑन, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, एंड इन दैट वॉर दे वॉन्ट हेल्प ऑफ इंडियंस। सो वॉट विल हैपन नाउ मीन्स यू कैन सी हियर वॉट हैपन दैट टाइम। द ब्रिटिश गवर्नमेंट डिसाइडेड टू प्रोवाइड सम पोलिटिकल राइट टू इंडियंस। ओके, यू वॉन्ट नो राइट, यू विल गिव यू लाइक दिस। ब्रिटिश गवर्नमेंट डिसाइडेड, मतलब ब्रिटिश लोगों ने सोचा ठीक है हमें तो अभी उनकी मदद जरूरी है, तो क्या करने का चाहिए, हमें उनको पॉलिटिकल राइट देना जरूरी है, राजकीय कुछ अधिकार देने पर देना पड़ेंगे। तो उन्होंने ऐसा डिसाइड किया, उन्होंने ऐसा मतलब डिसाइड किया कि क्या, चलो इंडियंस लोगों को क्या देंगे, पॉलिटिकल राइट देंगे, राजकीय अधिकार हक देंगे। तो क्या हो गया, इन द ईयर ऑफ 1917 मॉन्टेग्यू, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ऑफ इंडिया, उस समय कौन था सेक्रेटरी इंडिया का, नाम था मॉन्टेग्यू, उस समय साल था 1917, 1917। सी स्टूडेंट, सेक्रेटरी ऑफ इंडिया, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट इंडिया, स्टेट मीन्स ऐसा, स्टेट का अर्थ इधर कंट्री लेना है, उस समय स्टेट बोलते थे, अभी जो स्टेट होता है महाराष्ट्र बिहार ऐसा स्टेट होता है, मगर उस समय फुल देश को ही स्टेट बोलते थे ऐसा। डिक्लेयर दैट स्टेप बाय स्टेप इंडियंस विल बी गिवन द राइट टू सेल्फ गवर्नमेंट एंड रिस्पॉन्सिबल पोलिटिकल सिस्टम। ओके, मॉन्टेग्यू टोल्ड दैट, मॉन्टेग्यू ने बताया आपको क्या चाहिए, राजकीय अधिकार चाहिए ना, हम आपको देंगे, मगर कब देंगे, ऐसा अचानक से नहीं देंगे, मतलब स्टेप बाय स्टेप, उसको कुछ प्रोसेस जरूरी है, आपको सिर्फ गवर्नमेंट के भी अधिकार देंगे, आपको ऐसा कुछ रिस्पॉन्सिबल पॉलिटिकल सिस्टम भी तैयार करके मतलब देंगे, ऐसा बताया। इसमें एक्चुअली प्लान था स्टूडेंट, इसमें एक्चुअली उनका प्लान था। क्या प्लान था मालूम है क्या, वो उनको मदद चाहिए थी, उनको हेल्प चाहिए थी हमारे लोगों की, मगर हमारे लोग भी बहुत होशियार थे, आपको मालूम है तिलक कैसे होशियार थे। तिलक ऑल्सो डिक्लेयर दैट इफ द गवर्नमेंट इज गोइंग टू शो सिंपथी एंड कंसिडरेबल एटीट्यूड, आप अगर ऐसा दया भाव दिखा रहे हैं हमारे इंडियंस के आगे, और ऐसा एटीट्यूड भी आपका अच्छा हो रहा है, बर्ताव भी आपका अच्छा है टुवर्ड द डिमांड ऑफ द इंडियंस, ओनली द इंडियन पब्लिक इज रेडी टू कोऑपरेट द ब्रिटिश, तरह मैं तुम्हारा मदद करूँ, मतलब आप जब ऐसा बर्ताव करेंगे अच्छा सा, तब हम भी आपको मदद जरूर करेंगे, देर इज नो प्रॉब्लम, वी कैन हेल्प यू। एंड दिस पॉलिसी ऑफ लोकमान्य तिलक इज नोन दैट रिस्पॉन्सिव गवर्नमेंट, बिकॉज वी गिव रिस्पॉन्सिव नो रिस्पॉन्सिव कोऑपरेशन, सॉरी रिस्पॉन्सिव कोऑपरेशन, दिस पॉलिसी इज नोन एज रिस्पॉन्सिव कोऑपरेशन विच वॉज टोल्ड बाय आर लोकमान्य तिलक। वेरी इजी पॉइंट, वेरी शॉर्ट मीन्स पॉइंट इज दिस, एंड फॉर रिमेंबर इट इज इजी ओनली। लास्ट पॉइंट इज दैट मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड एक्ट, ये लिस्ट साइलेंट लेटर स्टूडेंट, ये कैन यू टेल मी एनी डाउट, इफ एनी डाउट इज यू कैन आस्क मी इन चैट बॉक्स सेक्शन, देन आई कैन फिनिश दिस लास्ट पॉइंट। सॉरी आई मीन शिवाजी महाराज। ओके ओके, नो डाउट, ओके गुड। No problem. So we'll take now next point. Next point is that Montague Chelmsford Reform Act. Reform means changes. Meaning of reform, reformation, changes. Changing act. Means some changes are required. So see students, in history हमें history में क्या करने का मालूम है क्या आपको? History में ऐसे साल ध्यान में रखना बहुत जरूरी होता है। अब देखो इधर 1919 दिया है, बिफोर दिस 1917 का इवेंट दिया था, मतलब वो क्या होता है, ऐसा सिक्वेंस में दिया होता है, सिक्वेंस आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। 1919 में क्या हो गया, ब्रिटिश पार्लियामेंट ने क्या किया,
एक एक्ट पास किया। पास किया मतलब ऐसा एक्ट वो डिक्लेयर किया, जाहिरनामा उसका किया। क्या किया जाहिरनामा? ब्रिंग कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स इन इंडिया, मतलब संविधानात्मक, संविधान जो होता है ना, हमारा जो संविधान है, डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर ने जो लिखा लिखा हुआ संविधान है ना, ऐसा कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स करना पड़ेगा, कुछ संविधान में बदलाव करनी पड़ेगी। उस समय संविधान एक्चुअली नहीं था, मतलब ब्रिटिश लोगों का था, और वो भी रिटर्न यू नो दैट इन 7th सेंचुरी यू लर्न अबाउट दिस, मतलब ब्रिटिश लोगों का जो संविधान है वो कैसा है, अनरिटन है, हमारा रिटर्न है। सो ऐसा कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स करना पड़ेगा, ऐसा वो सोच रहे थे, और उन्होंने वो एक्ट पास किया। और दिस एक्ट को क्या कहते हैं, इस एक्ट को क्या कहते हैं, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म एक्ट। अब इस एक्ट में क्या था, लेस इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट वे ट्रांसफर टू द इंडियन मिनिस्टर। सी जे का एक कमी महत्व है, जे का ऐसे डिपार्टमेंट ऑफ, मतलब जो ऐसे डिपार्टमेंट होते हैं उसमें महत्व जो होता है वो कम होता है, ऐसे डिपार्टमेंट किनको देना, हमारे इंडियन मिनिस्टर्स को, मिनिस्टर जो होते हैं, मंत्री जो होते हैं, उन मंत्री को देना। और जो अच्छे अच्छे डिपार्टमेंट है ना, वो अच्छे सारे डिपार्टमेंट, अच्छे मतलब क्या बोलते हैं, अच्छे मतलब इम्पोर्टेंट, अच्छे मतलब इन विच सेंस जो महत्वपूर्ण ऐसे डिपार्टमेंट है, जैसा कि गृह मंत्री होता है, मुख्यमंत्री होते हैं, अर्थ मंत्री होते हैं, मतलब जो ऐसे इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट डिपार्टमेंट्स है ना, वो डिपार्टमेंट किसको देना, से ब्रिटिश लोगों को। इम्पोर्टेंट डिपार्टमेंट लाइक फाइनेंस मिनिस्टर, होम अफेयर्स, होम मिनिस्टर। होम मिनिस्टर मतलब कौन सा, यू कैन अंडरस्टैंड दैट, गृह मंत्री, दूसरा कोई होम मिनिस्टर नहीं है, रेवेन्यू मिनिस्टर, रेवेन्यू मतलब टैक्स मिनिस्टर, ऐसा अर्थ मंत्री जो होता है, वो सब डिपार्टमेंट सिर्फ ब्रिटिश लोगों के अंडर रहेगा। अदर जो है, जो लेस इम्पोर्टेंट है, वो बांटेंगे इस इंडियन के मिनिस्टर के, मतलब उनको देंगे, ऐसा उनको उन्होंने ठहराव किया, ऐसा उन्होंने डिक्लोरेशन किया। तो इसमें क्या था, इसमें कोई ऐसा बदलाव नहीं था, ये तो बदलाव उनका उनके लिए था, हमारे लिए तो कुछ बदलाव ऐसा नहीं दिख रहा था, सिर्फ हमारे लोगों को ऐसा एक एक तरह का सिर्फ ऐसा मतलब दिखाते थे, हम आपके लिए काम करते हैं, ऐसा दिखाते थे। द 1919 एक्ट, ये जो एक्ट था ना 1919 का, डिड नॉट गिव मच एक्सपोजर, मीन्स ऐसा बहुत सारा कुछ दिया नहीं टू द डिमांड फॉर द रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, कोई रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट ऑफ इंडियंस ऐसा नहीं था उधर। हम ऐसा नहीं कह सकते कि हमें बहुत सारे अधिकार मिले, हमें बहुत सारी रूलिंग मिली, ऐसा कुछ हम कह नहीं सकते। एवरीबडी वॉज डिसअपॉइंटेड, मीन्स सी टिलक सेड दैट टाइम, इफ यू आर हेल्पिंग टू अस, इफ योर बिहेवियर इज नाइस, देट वी विल हेल्प यू डेफिनेटली। अगर आप हमें मतलब अच्छा बर्ताव करेंगे हमारे साथ, हम आपको जरूर मदद करेंगे, मगर आपका बर्ताव अगर अच्छा नहीं होगा तो हम कैसे करेंगे मदद। तो इसके बाद भी हमारे लोग डिसअपॉइंटेड हो गए, क्योंकि कुछ मिला ही नहीं था। एवरीबडी वॉज डिसअपॉइंटेड ड्यू टू दिस एक्ट, बहुत सारे लोग नाराज हो गए। तिलक क्रिटिसाइज, यू नो दैट तिलक हाउ ऑल, मतलब उन्होंने चालू किया जो क्रिटिसिज्म होता है, वो क्रिटिसिज्म मतलब क्या बोलते हैं मराठी में, टीका करना तो मन तो अपन चला। तो उन्होंने क्या किया, जो रॉन्ग थिंग्स है, ऐसा जो गलत बात, गलत जो बर्ताव था ब्रिटिश लोगों का, वो दिखाने के लिए चालू किया, क्रिटिसाइज करना चालू किया। क्रिटिसाइज मतलब शोइंग फॉल्ट, क्रिटिसाइज द एक्ट इन द फॉलोइंग वर्ड, म्हणजे त्याने काय केलं की दाखवलं की नक्की काय, ब्रिटिशांनी काय केलं, नुसतंच दाखवलं की आम्ही तुम्हाला काहीतरी देतोय आणि तुम्ही घ्या, पण काही दिलेलंच नव्हतं। ब्रिटिश ओनली शोइंग दॅट, ब्रिटिशांनी सिर्फ ऐसा एक प्रकार का आमिष बोलते, आमिष दिखाया था, मगर कुछ दिया भी नहीं था। तो तिलक ने क्या बोला, एक वाक्य में बोला है, दिस इज नाइदर स्वराज, ये कोई स्वराज है क्या, नहीं ये स्वराज नहीं है, दिस इज नाइदर स्वराज नॉर इट्स फाउंडेशन, ये स्वराज का बेस भी नहीं है, फाउंडेशन भी नहीं है, मतलब स्वराज भी नहीं है और उसका शुरुआत, उसकी शुरुआत भी नहीं है, स्टार्टिंग पॉइंट भी नहीं। फाउंडेशन मतलब स्टार्टिंग पॉइंट, फाउंडेशन मतलब हम फाउंडेशन किसको बोलते हैं, बिल्डिंग को फाउंडेशन होता है, इधर फाउंडेशन का अर्थ क्या लेना पड़ेगा, स्टार्टिंग, ये कोई स्वराज नहीं और स्वराज की शुरुआत भी नहीं है, क्या है, ब्रिटिश लोगों ने सिर्फ ऐसा दिखाया है। द इंडियंस अंडरस्टूड दैट इफ दे हैव टू सबड्यू द ब्रिटिश, मतलब इंडियन लोगों को अब पता चला, उनको समझ में आया, अगर हमको क्या करने का है, इस ब्रिटिश लोगों को, ब्रिटिश लोगों की पावर अब अगर सबड्यू करनी है, मतलब फिनिश करनी है, नष्ट करनी है, तो क्या करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, सबड्यू द ब्रिटिश गवर्नमेंट, ब्रिटिश गवर्नमेंट, देन एजिटेशन नीड्स ओनली वन थिंग इज इम्पोर्टेंट, दैट इज द एजिटेशन, मतलब हमें क्या करना पड़ेगा, आंदोलन करना पड़ेगा, मूवमेंट करना पड़ेगा, एजिटेशन करना पड़ेगा, अपोजिशन करना पड़ेगा। एजिटेशन का मतलब क्या होता है,
मूवमेंट मतलब आंदोलन मतलब अपोजिशन, हमें गवर्नमेंट का कुछ सुनना नहीं है अभी, अभी हमें उनके अपोजिट जाना है और हमें जो चाहिए वो मिलाना है। हाँ, एजुटेशन नीड्स टू बी मोर रिगोरस। और एजुटेशन कैसा करना पड़ेगा, वो ऐसा वैसा नहीं, वो रिगोरस करना पड़ेगा, मतलब बहुत सारा ऐसा हार्श करना पड़ेगा, रिगोरस करना पड़ेगा मतलब ऐसा स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, मजबूत करना पड़ेगा। तो फॉर दिस पर्पज, इसके लिए क्या किया, अब इंडिया हमारा भारत देश तैयार हो रहा था, इंडिया गॉट प्रिपेयर फॉर नेक्स्ट फॉर न्यू मूवमेंट, एंड इन सेवेंथ लेसन वी हैव टू लर्न दैट मूवमेंट, दैट इज द नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट अंडर द लीडरशिप ऑफ महात्मा गांधी जी, फादर ऑफ द नेशन, बिकॉज वन वेरी आवर अनफॉर्चुनेटली आवर लोकमान्य तिलक डाइड इन द ईयर ऑफ 1920, एंड आफ्टर दैट ऑल दैट मीन्स वर्क रिगार्डिंग विद दैट अवर स्वराज केम इन द हैंड ऑफ महात्मा गांधी जी। यू कैन सी हियर इन द फर्स्ट सेंटेंस ओनली गिवन दैट आफ्टर द डेथ ऑफ लोकमान्य तिलक इन 1920 दैट द रेन्स ऑफ द नेशनल मूवमेंट वेंट इन द हैंड्स ऑफ महात्मा गांधी जी, एंड हियर दैट महात्मा गांधी जी नाउ स्टार्टेड लीडरशिप ऑफ दिस पर्टिकुलर मूवमेंट। दिस मूवमेंट इज कॉल्ड नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, मीन डोंट कोऑपरेट दिस ब्रिटिश पीपल, दिस एरोगेंट पीपल, दिस पीपल वेर नॉट गुड, ब्रिटिश पीपल वेर बिहेविंग वेरी बैडली विद आर इंडियंस एंड वी शुड रिमूव देम, दैट वॉज द थॉट गांधी जी ऑल्सो टोल्ड लास्ट स्टूडेंट्स, डू ऑर डाई, करा नहीं तो मरा, करेंगे या मरेंगे, मजा आता एक उपाय पेड़, कराई तरी लड़ाई तरी नहीं तो मराई तरी, करू या नहीं तो मरुया, क्यों करेंगे या मरेंगे, इन हिंदी वी कैन, हिंदी में हम ऐसा करेंगे, करेंगे या मरेंगे, गांधी जी ने थॉट दिया था। मगर गांधी जी ने भी बहुत सारे प्रयत्न प्रयास किए स्वराज्य के लिए। सी स्टूडेंट्स, आई वॉन्ट टू आस्क सम क्वेश्चन, फ्यू क्वेश्चन फ्रॉम एक्सरसाइज, आई विल आस्क क्वेश्चन, प्लीज गिव मी आंसर इन चैट बॉक्स सेक्शन। क्वेश्चन नंबर वन, द सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी वॉज फाउंडेड बाय, फ्रॉम एक्सरसाइज एंड आस्किंग क्वेश्चन। If you are able to listen me, can you give me answer, students? Gopal Krishna Gokhale, correct answer. Very good. Next question. The first session of Indian National Congress was held at Pune, Mumbai, Kolkata, Lucknow. Mumbai, very good, correct answer. Only one student is giving answer, other students also, please. Give answer. Okay. Another also one answer came. Yes, we shall. Good. Next. Didache wrote that book, Gita Rahasya. Who wrote this book, Gita Rahasya? Lokmanya Tilak. Correct answer. Can you tell me the names of moderate leaders? Can you tell me the names of moderate leaders? Names of moderate leaders? Surendranath Banerjee. Okay. Good, correct answer. Other also leaders were there. Surendranath Banerjee also there, and with him, other also there like Gopal Krishna Gokhale also there. Firoz Shah Mehta also there. Okay. Can you tell me names of that leaders which were the in the particular phase or in the particular group? You can tell. Extremist group. Extremist group.
names are very famous. Yes, Lokman Tilak's first name, very good. Actually, that was a pair. Can you tell me pair? Yes, Bipin Chandra Pal. So lesson is over actually. So homework, yes, Baba Saheb Ambedkar not there, Shwan. Baba Saheb Ambedkar not here in this particular group. In this page, he was not there. Okay, so I will put homework over there. Exercise. Complete the exercise of lesson number 6. This is the homework. So can we stop now here? Because lesson already finished. Okay. Thank you all of you. Okay, bye everyone. Yes, you can leave the class, no problem. Have a nice evening to you also, everyone.